बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। मोहतरम डॉक्टर असफर मलिक साहब, फाउंडिंग प्रेसिडेंट डिजिटल हेल्थ एसोसिएशन पाकिस्तान, डॉक्टर फारूक सईद खान साहब, चेयरमैन अख्तर सईद मेडिकल एंड डेंटल कॉलेज, बिलाल अशमत साहब हु इज़ डूइंग अ प्रेजेंटेशन, डिस्टिंग्विश्ड गेस्ट, लेडीज़ एंड जेंटलमैन, अस्सलाम वालेकुम। इट गिव्स मी इमेंस प्लेजर टू बी एबल टू टॉक टू यू बिकॉज दिस हैज़ बीन अ सब्जेक्ट ऑफ फैसिनेशन फॉर मी फॉर अ वेरी वेरी लॉन्ग टाइम। हेल्थ by itself, because I belong to the health sector, let me tell you that the ability to move into enterprise patient management, let me make a claim that my hospital, the LV Dental Hospital, went paperless probably 20 years ago, even before AKU and any hospital went paperless, we went paperless. And as we opened branches, we were in immediate link. An X-ray taken at one place was immediately downloadable, and that's not something new. We've been doing that for 10 years now, to be the data in the cloud, ensuring the fact that resisting a biggest danger of ransomware and the fact that systems can get corrupted. We've tried to secure our data itself, which has been very important. So therefore, I have been pretty much aware from the time of making pen entries in our calendar for patients to be able to do that. That was the first thing which we managed to do, and it was a very charming thing. You know, everything is on the computer. It's easily said than done. But today it has gone far, far beyond that. And I would like to open a challenge to you, bigger, far bigger horizon. What is being said and what is being done in Pakistan is peanuts compared to what is possible in the world today. I believe that there's increasing amount of data. When we talk about digital health in Pakistan, I'm concerned of two things. One is prevention, and the other is treatment. Some of you here, being from a medical background, you think from the level of treatment, and of course that's an important factor, to be able to provide care to all the people affected from a disease. This country, despite the best digital health, may not be able to afford curative treatment for its people. So therefore, while the wheel of curative treatment keeps on turning, and the priorities of this country also are skewed in the sense that because whenever we look at health, we look at better hospitals, we look at the CAT scan and the PET scan and the best possible machinery which we need to be able to diagnose and curate. And while we are treating some people, while we are treating people who have gotten into accidents, we forget the fact that we can prevent a lot. In fact, you've heard this very frequently, that a dollar of prevention prevents $100 of care. Absolutely true. In dentistry, absolutely true. In medicine, absolutely true. The people I have treated all my life, 95% of them could have prevented what I was treating. So imagine, I went through education, I went through very expensive education, I went through, and people going through very expensive alternates to disease. While the concept of prevention, though it is being taught in colleges and medical institutions, we need it desperately more than what the we have to flag it as much, much more important than curative care. Register that in your minds. So therefore, building upon that, you know, we have created problems as the world has progressed. What problems have we created? Let me give you a small incident. I was speaking in Nepal maybe about 30 years ago in Kathmandu, and I was giving a lecture, and I was impressed by a study done in Nepal where there was caries in a certain area. Out of the entire country, there was more caries in a certain area, and it was looked upon, the research was done, maaf kijiyega, उर्दू में ज़्यादा बोल लूँ तो अच्छा है कि कम से कम अगर लोग हमें टेलीविज़न पर हमें और आपको सुन लें तो ज़्यादा आसानी से समझ सकें. तो वो जो कैरीज़ का फिनोमिनन था,
वो एक ख़ास रास्ते पर था, रिसर्च से पता चला। और किस रास्ते पर था? जो माउंटेनियर्स और ट्रैकर्स आते थे उस रास्ते पर था। और क्यों था? इस वजह से था कि वो एज अ मैटर ऑफ गुडविल वो टॉफ़ीज़ बांटते थे बच्चों को और लोगों को। और हुआ ये कि जब टॉफ़ीज़ पॉपुलर हो गई तो दुकानों ने भी रखना शुरू कर दिया है। तो ये जो रिफाइंड शुगर है, इसने जो नुकसान पहुंचाया जनरल हेल्थ को भी, मिसाल के तौर पर डायबिटीज़ के हवाले से, उन सब चीज़ों के हवाले से, तो हाउ प्रिवेंटिव थिंग्स कुड बी। तो लिहाजा मैं मिसाल के तौर पर हेपेटाइटिस, कल परसों पिछले दिनों आपने रिपोर्ट पढ़ी कि तकरीबन 2 करोड़ लोग, ऑलमोस्ट 9% द फिगर्स पाकिस्तान के अंदर जो रहे हैं, 9% हेपेटाइटिस है। अच्छा, और उसमें इडियोपैथिक ही हुआ। इडियोपैथिक से मुराद ये कि रीयूज़ ऑफ नीडल्स के एतबार से ही चलता है ये। यकीनन इसमें क्वालिफाइड डॉक्टर्स का कंट्रीब्यूशन कम होगा, मगर होगा कहीं ना कहीं। इलीगल प्रैक्टिसेस का कंट्रीब्यूशन होगा। दुनिया इतनी परेशान हुई रीयूज़ ऑफ नीडल्स से कि जो ड्रग एडिक्ट्स हैं उनको वेस्टर्न कंट्रीज़ के अंदर मुफ्त इंजेक्शन दे दिए जाते हैं कि यार तुमने ड्रग एडिक्शन, ड्रग लगाना ही है, कम से कम स्टेराइल नीडल से इस्तेमाल करो। 9% हेपेटाइटिस, 9% हेपेटाइटिस का मतलब इजिप्ट में 13% था या 12% था। उन्होंने जब उसका इलाज किया तो $3 या $4 बिलियन खर्च हुए, और उनके नंबर्स हमसे कम हैं, परसेंटेज ज़्यादा है बट नंबर्स कम हैं, हमारे नंबर ज़्यादा हैं क्योंकि आबादी हमारी ज़्यादा है। तो मैं समझता हूँ कि डिजिटल हेल्थ का बेइंतहा बड़ा कंट्रीब्यूशन प्रिवेंशन में होगा। कैसे होगा? मिसाल के तौर पर कम्युनिकेशन ऑफ अ साइंस, कम्युनिकेशन ऑफ प्रिवेंटिव प्रैक्टिसेस, ये आपने कोविड में भी बड़े कमाल से देख लिया कि इस मुल्क में जो कुछ भी आपने किया, अल्लाह की मदद रही हमारे साथ, जो कुछ भी आपने किया, आपने 3 चीज़ें लोगों को बार बार बताई, सिर्फ 3, और वो अनपढ़ लोगों तक भी वो बात पहुंच गई, और टेलीविज़न मीडिया और हर चीज़ पर और कॉल्स मैसेजिंग के अंदर हर जगह पर हुआ कि जी मास्क पहनो, हाथ धो और फासला रखो, सिर्फ 3 चीज़ें बताई। अच्छा, इससे 1 साल पहले हम इस्लामिक आइडियोलॉजी काउंसिल से मैं कह रहा था कि कम्युनिकेबल डिजीज़ का प्रिवेंशन के अंदर हाथ साफ रखना और वज़ू करते वक्त इसका एहतमाम करना, तो इसको प्रोपगेट करें। अच्छा, और आपके इंफॉर्मेशन सेंटर्स बहुत हैं कोविड के अंदर, मस्जिद के अंदर भी, दुनिया ने मस्जिद बंद कर दी, हमने प्रिवेंटिव केयर के एतबार से मस्जिद खुली रखी। एक फ़ायदा तो ये हुआ कि प्रिवेंशन किया, फासले रखे, मगर ये कि लोगों को हेल्थ लिंक और हेल्थ प्रिवेंशन का एक कॉन्सेप्ट सबटेरेनियन चला। सिर्फ कोविड नहीं, द फैक्ट कि तुम अपनी सेहत के एतबार से एहतियात कर सकते हो। आज किसी को खांसी आती है तो वो एहतियात करता हुआ ज़्यादा नज़र आता है बमुकाबले पहले के। तो ये जो मैसेजिंग है कम्युनिटी के अंदर, इसके अंदर डिजिटल हेल्थ और टेली हेल्थ का बेइंतहा बड़ा कंट्रीब्यूशन होगा। अच्छा, आई हैव बीन अ फैन, तो जो लोग इस डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन को समझना चाहते हैं, तो मैंने उन 2019 की जो अपनी लिस्ट दी 10 मोस्ट इम्पॉर्टेंट बुक्स विच आई थॉट पीपल शुड रीड, तो उसके अंदर डीप मेडिसिन है जिसका ऑथर है एरिक टोपोल। तो आप लोगों को मशवरा देता हूँ, कॉन्सेप्चुअली जो टेली हेल्थ और डिजिटल हेल्थ और हर आईटी के शोबे में जो चीज़ें पुरानी हो जाती हैं वो बिल्कुल ही पुरानी हो जाती हैं बड़ी तेज़ी से, बट दिस वुड बी क्वाइट करंट फॉर योर रीडिंग, एरिक टोपोल की डिजिटल हेल्थ। दूसरे, मैंने ये जो एक्सेस है टू प्रिवेंटिव केयर के अंदर, अमन हेल्थ फाउंडेशन कराची के अंदर एक सेटअप हुई, आरिफ नकवी साहब ने सेटअप किया, बड़ा $100 मिलियन डाले इसके अंदर, अमन हेल्थ के अंदर। अमन टेली हेल्थ वॉज अ पार्ट ऑफ इट, अमन एम्बुलेंस वॉज अ पार्ट ऑफ इट। तो अमन टेली हेल्थ वॉज समथिंग जो मैंने अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी में प्रोपोगेट किया बिटवीन 2013 एंड 2018। वो क्या था? आप जितने लोग यहाँ पर बैठे हुए, जितने लोग बैठे हुए, वो मैं यकीन से कहता हूँ कि अगर आपको खांसी भी आए और ज़्यादा खांसी आने लगे तो आप किसी अपने दोस्त डॉक्टर को फ़ोन करके कुछ राय ले लेंगे बिफोर यू गो एंड गेट योर सेल्फ कंसल्टेंट। एक गरीब आदमी, और मैं मिसाल देता रहा, हर हेल्थ मिनिस्टर को भी दी और मुसलसल अब भी देता हूँ, मैं ये कहता हूँ कि एक मज़दूर की बीवी, जो मज़दूर सुबह 8-10 घंटे काम करके रात को घर आया और उसकी बीवी ये कहे कि मेरे पेट में दर्द है,
तो वो बेचारा तो ये सोचेगा कि दिन भर मैंने 400 रुपये कमाए, 500 रुपये कमाए, अब इसको मैं अस्पताल ले जाऊंगा, टैक्सी करूंगा, ये करूंगा, तो वो उस ख्वाहिश में, इस उम्मीद पर कि अल्लाह बेहतर करेगा, तो उसको कहता है कि आज इंतज़ार कर लेते हैं, कल देख लेंगे, तुम पानी ज़्यादा पियो, जो कुछ भी उसकी समझ में आएगा, कल आ जाएगी, कल वो काम पर चला जाएगा, फिर कल रात को वापस आएगा, अगेन द सेम थिंग। तो प्रॉब्लम बढ़ते ही चला गया, बिकॉज दे डिड नॉट हैव अ सिंपल एबिलिटी टू हैव अ मिनिमल कंसल्टेशन, नॉट फ्रॉम अ प्रोफेशनल, फ्रॉम समबडी जो बेसिक कॉमन नर्सिंग नॉलेज या बेसिक कॉमन नॉलेज उस तक पहुँचा दे। तो वॉट टेली हेल्थ वॉज डूइंग, अमन टेली हेल्थ वॉज डूइंग, वॉज अ वेरी सिंपल थिंग। दे हैड 30 people, 40 people जो मुफ्त कॉल पर अवेलेबल थे। तो लिहाजा मैंने अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी में उसके पोस्टर्स भी बांटे कि भाई कोई भी खराब परेशानी हो हेल्थ के हवाले से कॉल कर लो और मुफ्त तुम्हें मशवरा मिल जाएगा। एंड दे हैड एक्चुअली, अब तो बहुत इम्प्रूव कर गया हो गया, मैं 2013-14-15 की बात कर रहा हूँ, अब तो 7 साल में बहुत इम्प्रूव कर गया। तो दे हैड फिजिकल डिफरेंशियल डायग्नोसिस पॉसिबिलिटीज, पेट में दर्द है, ये ऑप्शन देख लो, ये बात कर लो, फिर ये है, फिर ये कर लो, और अगर कॉम्प्लिकेटेड है तो किसी नर्स सुपरवाइज़र को बुला लो, उससे ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है तो डॉक्टर से लिंक कर दो, उससे ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है तो एम्बुलेंस भेज दो। बट समथिंग, दिस इज़ वॉट द स्टेट शुड प्रोवाइड। स्टेट क्यों प्रोवाइड करे? क्योंकि मेरा आईन कहता है कि तालीम और सेहत जो है वो भी स्टेट की जिम्मेदारी है, तो स्टेट शुड प्रोवाइड। तो क्यूरेटिव केयर अपनी जगह तो उसके पहिए चलते रहे, क्योंकि वी आर ट्रेंड लाइक दैट, वी शुड ऑल्सो टेक केयर ऑफ दोज पीपल हु हैव फॉलन इल। बट प्रिवेंटिव केयर, प्रिवेंशन के एतबार से, ब्रेस्ट फीडिंग मिसाल के तौर पर आउट ऑफ फैशन हो गई, एक गरीब मुल्क के अंदर ब्रेस्ट फीडिंग आउट ऑफ फैशन हो गई जनाब, है गरीब माएँ भी जनाब, वो लुक देर लुकिंग फॉर बेबी फार्मूला, कि बेबी फार्मूला दिया जाए। नतीजा क्या? मैल न्यूट्रिशन ऑफ द चाइल्ड। नतीजा क्या? स्टंटिंग। कैन यू इग्नोर दैट? 38% और 40% ऑफ द पीपल ऑफ पाकिस्तान आर हैव गॉन थ्रू स्टंटिंग, एंड स्टंटिंग डजंट गो अवे। सम ऑफ यू सिटिंग हियर, अगर 40% हैं तो हमारे यहाँ मौजूद लोग हैं, मैं भी हो सकता हूँ, है जहाँ ये बात। तो देखो, सेल्फ क्रिएटेड प्रॉब्लम्स हैं, इसमें इंफॉर्मेशन की ज़रूरत है। कौन देगा इन्फॉर्मेशन? नॉट, वाई नॉट द डॉक्टर्स? इन वही तो सबसे ज़्यादा अवेयर हैं इस चीज़ के। स्टंटिंग देख लें, आई हैव सो मैनी इशूज़। आर यू अवेयर अबाउट द मेंटल हेल्थ सिचुएशन ऑफ पाकिस्तान? पिछले दिनों ह्यूमन राइट्स, नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन ने एक रिपोर्ट दी, एंड इट वॉज क्वाइट शॉकिंग। आई वॉज अवेयर, बट द पब्लिक एंड द हेल्थ प्रोवाइडर्स आर नॉट अवेयर। दुनिया के फिगर्स ये हैं कि 40% लोग मेंटल स्ट्रेस में होते हैं एट अ टाइम, आजकल के ज़माने के एतबार से। हमारा फिगर वॉज लोअर बट स्टिल ह्यूज। क्या फिगर था हमारा? 24% ऑफ पीपल सिटिंग हेयर फॉर एग्जाम्पल विल बी अंडर सम मेंटल स्ट्रेस। एंड यू नो हाउ मेनी डॉक्टर्स आर देर? ये तो 1200 डॉक्टर्स का कह रहे हैं। इन ऑल टोटल नंबर ऑफ साइकियाट्रिस्ट इन पाकिस्तान शुड बी अराउंड 500 ओनली। और पेशेंट्स कितने हुए? आप 24% के हवाले से सोच रहे हैं। नॉट ऑल पेशेंट्स, जहनी परेशानी लीडिंग टू सीवियर स्ट्रेस, वो भी इसमें, जहनी परेशानी भी इसमें शामिल है। एंड कैन यू इमेजिन, द कंट्री हैज़ लर्नड एवरीथिंग फ्रॉम द वेस्ट, ऑल द बैड थिंग्स ऑल्सो, कि जनाब सबसे ज़्यादा स्ट्रेस आप में, यहाँ बहुत सारे मेडिकल कॉलेज से निकल कर आएँ, अख्तर सईद साहब मेडिकल कॉलेज चला रहे हैं। यू नो हाउ मेनी चिल्ड्रन आर अंडर स्ट्रेस? कॉलेज गोइंग स्टूडेंट्स, 60-80% ऑफ योर स्टूडेंट्स आर अंडर सीवियर स्ट्रेस। खुदकशियाँ हो रही हैं। मतलब पाकिस्तान ने क्या ये बात सीख ली है कि इसको यानी जो एक्सरसाइज मशीन नहीं होती उस पर चढ़ा दो, भागना सिखा दो, और जब वो उस मशीन से उतरे फाइनल का इम्तहान देकर, तो वो ज़िंदगी भर भागता ही रहे? वो स्ट्रेस की साइकोलॉजी क्रिएट कर दी। इज़ दैट सो इम्पॉर्टेंट कि दुनिया में इतना इल्म हासिल किया जाए और इस अंदाज से हैंडल किया जाए? हाउ बैड इट इज़। कुछ सोसाइटी की भी अहमियत दें, कुछ अपने कल्चर की अहमियत दें, कुछ इंसान की खुशियों को भी अहमियत दें, हैं? ज़रूर पाकिस्तान को ज़रूरत है। एक और साइकिल है जनाब उसके साथ साथ, कि जी वो जो ग्रेजुएट होता है उसको यहाँ, क्योंकि बेचारे को जगह नहीं मिलती, हम उसको बाहर एक्सपोर्ट करते हैं। क्या हम रो रहे हैं कि जी हम अपने लोगों को, हमने हायर एजुकेशन देनी है, और कहाँ एट द सेम टाइम हमने बाहर का नलका भी खोला हुआ है कि बाहर जाते रहो, और यहाँ हम अगेन डिप्राइव्ड ऑफ द सेम।
very expensive education, which are medical doctors. Medical doctors, the cream of our society, engineers, the cream of our society. Unfortunately, we are not able to hold them. So you can't hold them by coercion. It has to be a society improving upon itself. Khair, main aapse zikr karun ki there is so much happening. मैं आपसे कह रहा था प्रिवेंशन डायबिटीज़ के एतबार से ब्रेस्ट कैंसर माय वाइफ इज़ लीडिंग दैट मेंटल हेल्थ शी वांट्स टू लीड दैट बिकॉज एवरीवेयर वी हियर दैट हाउ कैन वी हेल्प विदाउट अ डिजिटल इनपुट इवन मेंटल हेल्थ को लोग कहते हैं सुसाइड हेल्पलाइन खोल दें सो दैट्स प्रॉबेबली ट्रू द प्राइम मिनिस्टर हैज़ मेड अ डिसीजन कि जी कोई मेंटल हेल्थ के एतबार से कोई आईटी की हेल्प लेकर कुछ काम कर लिया जाए अब आईटी क्या करेगी सो वी लुक्ड एट द पॉसिबिलिटी ऑफ चैट बॉट ठीक है ना जी आप सब लोग जो यहाँ लुकिंग एट डिजिटल हेल्थ वन ऑफ द थिंग्स कुड बी अ चैट बॉट अच्छा चैट बॉट क्या करेगा उर्दू के अंदर एंड देर आर कोलैबोरेशंस विच आर हैपनिंग विद व्हाट्सएप फॉर एग्जाम्पल के व्हाट्सएप के जरिए भी हो सके और कोलैबोरेशंस आर हैपनिंग ऑन अ ब्रॉड फैक्टर Chatbot ये करेगा something which you understand very easily. When you search for something like Google, तो drop down menus आते रहते हैं और hundreds of questions answer हो जाएंगे. Do you think there are person background है उस चीज़ का बिल्कुल नहीं. It's the AI which is answering your 100 questions on a particular topic. That's a chatbot, for example. कि AI के जरिए handle होता answers आते रहे. खैर AI तो बाद की बात है फिलहाल ये कि कोई बंदा अगर चैट बॉट पर आए तो कम से कम उसको डायरेक्शन मिल जाए मेंटल हेल्थ की मैं मिसाल दे रहा हूँ ये सारी चीज़ों में ट्रू है मैं आपको सिर्फ मेंटल हेल्थ की क्योंकि पिछले दिनों मैंने सब लोगों को बुलाया और इसके ऊपर जो स्टेक होल्डर्स हैं सबको इकट्ठा किया देयर वर फ्यू चैट बॉट्स बीइंग वर्कड अपॉन एंड आई वांटेड के गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान एक चैट बॉट की बेसिक्स को फाइनलाइज कर ले ताकि सब लोग उसको ओन कर लें ताकि ये इंडिविजुअल पुशिंग ऑफ देयर ओन चैटबॉट के बजाय एक नेशनल चैटबॉट जो इम्प्रूव करता रहे वो मेंटल स्ट्रेस के अंदर कोई कॉल करे तो इवन थ्रू व्हाट्सएप एबिलिटी टू बी एबल टू रिकॉग्नाइज तो कम से कम उसको स्क्रीनिंग हो जाए जो सीवियर पॉसिबिलिटीज़ हैं उनके रेड फ्लैग्स नज़र आ जाएँ सीवियर पॉसिबिलिटीज़ यहीं से मिलेंगी ना कि सुसाइड टेंडेंसी यहीं से मिलेगी जो मेडिकल स्टूडेंट्स जो सुसाइड करते हैं जो प्रोफेसर बहुत सारे लोग खैर लेट मी नॉट गो इनटू इट आप रोज़ाना अखबार में पढ़ते हैं कि बाप ने बेटी को मार दिया बाप ने बीवी को मार दिया बीवी ने अपनी बच्चियों को मार दिया एंड ऑल बिकॉज उसमें जिक्र फिर यही होता है कि इनमें आपस में बड़ा स्ट्रेस था लड़ाई होती रहती नो हेल्प जब वो खुदकशी अटैम्प्ट कर लेगा तब हम हेल्प करने को तैयार हैं उससे पहले प्रिवेंट करना चाहिए तो मैं आपसे ये कह रहा हूँ कि देयर इज अ लॉट ऑफ वर्क गोइंग ऑन इन लॉन्जेविटी ऑल्सो एक पीटर डायमेंडिस है उसकी किताब भी आप पढ़ सकते हैं वेरी गुड वो ये बात कहता है कि डोंट डू एनीथिंग फूलिश फॉर द नेक्स्ट 10 years एंड डाई बिकॉज द लॉन्जेविटी रिसर्च इज गोइंग ट्रिमेंडसली वेल ठीक है जी गैस्ट्रिक बायोम की स्टडी हो रही है जब बिल गेट्स साहब आए थे तो मैंने उनसे यही बात की एक और बात आपसे कहकर मैं इजाज़त लूँगा जब बिल गेट्स साहब आए तो मैंने यही बात की कि गैस्ट्रिक बायोम पर बड़ी रिसर्च हो रही है एंड द पॉसिबिलिटी द मोर डेटा अवेलेबल देखो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस क्या करता है सबसे बड़ा चेंज जो आया पैटर्न रिकग्निशन पर आया फेशियल रिकग्निशन पर आया और 2016-17 में इट वॉज मच स्मार्टर दैट वॉज द टाइम जब वो इट बिकेम स्मार्टर देन पर्सनल फेशियल रिकग्निशन ठीक आई चीज़ों को रिकग्नाइज करना तो पैटर्न रिकग्निशन इज़ द बिगेस्ट स्किल सेट बहुत बहुत इंपॉर्टेंट बन गया ये सिर्फ फेसेस से आगे चला गया मामला जाना भी चाहिए था पैटर्न रिकग्निशन का मतलब ये है कि एक रेडियोलॉजिस्ट माय लेट ब्रदर इन लॉ डॉक्टर रशीद अहमद से मैंने पूछा कि आप एक्सरेज कितने देखे होंगे आपने ज़िंदगी में तो उन्होंने कहा 1,000,000-8-10 लाख तो देखे होंगे टुडे दैट पैटर्न रिकग्निशन सबसे ज़्यादा रेडियोलॉजी पर इस बात का असर हुआ है एआई का कि एआई पैटर्न रिकग्निशन एंड एक्सरेज इज मोर एफिशिएंट टुडे देन ह्यूमंस 98% एक्यूरेसी के साथ वो एक्सरे के अंदर
उन चीज़ों को जो आप देख रहे थे जिन लोगों जो लोग एक्सरे देखने के आदि रही हैं सिर्फ वही नहीं व्हाट्स हैपनिंग हियर ऑल्सो विच यू आर एक्चुअली मिसिंग आउट प्रॉबली. तो पैटर्न रिकग्निशन से रेडियोलॉजिस्ट रेडियोलॉजिकल रिकग्निशन विल रेडियोलॉजी के अंदर जॉब लिमिटेशन शुरू हो जाएगी बट इंटरवेंशनल रेडियोलॉजी में रहेगी. मिसाल के तौर पर जब अभी जिक्र हुआ कि रोबोटिक सर्जरी इज़ हैपनिंग इन न्यूरो सर्जरी रोबोटिक सर्जरी रोबोटिक एडिड सर्जरी इज़ हैपनिंग इन अ लॉट ऑफ एरियाज. इट्स नॉट द रोबोट विच इज़ डूइंग एवरीथिंग बट टुडे इट इज़ असिस्टिंग मच मोर एक्यूरेटली मच मोर प्रिसाइजली देन द ह्यूमन हैंड. ठीक है ना. तो लिहाजा दिस दैट इज़ डेफिनेटली द फ्यूचर बट दैट डजेंट मीन कि जॉब्स कम हो जाएंगे जॉब्स बढ़ते ही रहेंगे. तो मैं आपसे ये कह रहा था कि पैटर्न रिकग्निशन के अंदर एक बहुत बड़ी चीज़ आपको बताना चाहता हूँ. DNA आजकल जेनेटिक एनालिसिस हो रहा है द फुल DNA अल्टीमेटली वॉज डिक्रिप्टेड इन द 2010 या 2009 और 8 में. अच्छा अब DNA मौजूद है ह्यूमन जीनोम. अब आपका भी तो है ना DNA आपका भी है एवरीबडी. द डे विल कम वेन देर विल बी दिस billions of DNA data. Everything is predictable. For example, this actress Angelina Jolie, she had her breast surgery done only because her DNA was predicting the fact that she may have breast cancer. Hey? तो अभी तो अच्छा ये बिलियंस ऑफ DNAs को एनालाइज कौन करेगा. मैंने अपनी पहली थीसिस लिखी यूनिवर्सिटी ऑफ मिशिगन में तो देर वॉज अ 5-way एनालिसिस ऑफ वेरियंस. यानी वेरिएबल्स बहुत सारे हो ना तो आइदर यू नीड अ ट्रमेंडस अमाउंट ऑफ डेटा या वेरी सोफिस्टिकेटेड स्टेटिस्टिकल एनालिसिस. अब जब बिलियंस ऑफ डेटा होगा तो बिलियंस ऑफ वेरिएबल्स आ गए. हाउ विल दैट हैपन. But you see, computer technology is matching pace. What I and Bill Gates discussed the fact that is waqt, right now, there is more data in the world than the ability of analyzers to analyze it. Itne analysts nahi hai, itne computers nahi hai, jitna data available hai. Har cheez mein, astronomy mein bhi available hai, har cheez mein. But where the breakthrough will come, will come in quantum computing, which is just around the corner. Yani, quantum computing, for example, the Google 53-qubit computer and the kaun si Canadian company hai, uska 129-bit, 219-bit Borealis chip ke saath jo quantum computer naya usne release kiya. Pakistan has lost somewhere not being a part of all that. But anyhow, but let me tell you, क्वांटम कंप्यूटिंग का कंपैरिजन मौजूदा कंप्यूटिंग से क्या है. द 53-qubit गूगल कंप्यूटर अपने एनालिसिस में उसने प्रेडिक्ट किया 2019 के अंदर एक मैथमेटिकल सॉल्यूशन दिया जो उसने कहा कि जी दुनिया का सबसे बड़ा सुपर कंप्यूटर वुड टेक 10,000 ईयर्स टू एनालाइज दैट विच वी डिड इन 300 seconds. इमेजिन 10,000 ईयर्स आज का सुपर कंप्यूटर. तो जो बोरियालिस कैनेडियन जानाडू कंपनी है जिसने बोरियालिस रिलीज़ किया इस साल रिलीज़ किया उसका कहना ये था कि सारे दुनिया के कंप्यूटर्स मिलाकर वी हैव एनालाइज्ड अ प्रॉब्लम जिसको सारे सुपर कंप्यूटर्स मिलाकर इट विल टेक देम 9,000 ईयर्स टू सॉल्व दैट. तो इसका मतलब अब कंप्यूटिंग के एतबार से भी अच्छा और इसका यानी लेट मी गिव यू एन एग्जांपल. सो देयरफॉर द गूगल कंप्यूटर 53-qubit जो बहुत छोटा था कंपेयर टू 219-qubit उसने वो वाज क्लेम्ड टू बी 115 million टाइम्स स्ट्रॉन्गर मोर एफिशिएंट देन ए सुपर कंप्यूटर 115 million टाइम्स. तो आप ज़रा सोचिए कि जो जितने वेरिएबल्स हैं मेडिसिन के बिटवीन यू मी एंड एवरीबडी एल्स जब ये AI के अंदर एनालिटिकल एबिलिटीज़ के अंदर आ जाएंगे तो मे बी 70% ऑफ व्हाट वी आर गोइंग टू सफ़र इन लाइफ इज वुड बी प्रेडिक्टेबल. मे बी 70% 30% अगर आप यानी नेचर को हिस्सा दे दें तो 70% जेनेटिकल जो
predispositions हैं वो भी handle हो जाएंगे. So लिहाजा तो आपकी task तो बहुत बड़ी है. Come back to Pakistan. This is I just wanted to fascinate you with the world of digital health. कितनी बड़ी दुनिया आपका इंतज़ार कर रही है और बढ़ती चली जाएगी. और इसके अंदर जब पाकिस्तान है तो दूसरे ममालिक अगर यहाँ पर थे तो पाकिस्तान भी तरक्की कर रहा है मगर दूसरे यहाँ जा रहे हैं. You see, there is an exponential change which is happening. So your progress is very slow unless you adapt to this faster, unless you provide solutions for our people faster. So I understand the best thing, aap sensors ki baat kar rahe hain, diabetes ke, Apple Watch by itself, atrial fibrillation ko, uski bhi study aap apne resources se karein, ke atrial fibrillation ka data MIT, मैसाचुसेट्स जनरल हॉस्पिटल से लिया और ओरिजिनल डेटा वाज नॉट इनफ. फिर उनको एक नीश नज़र आई तो लॉट ऑफ थिंग्स आर हैपनिंग थ्रू सेंसर्स इवन दी वॉचेस. तो लिहाजा मैं टू क्लोज दिस, आपने कहा 154th इन क्वालिटी एंड एक्सेस टू अवेलेबल हेल्थ केयर. हम हंड्रेड्स में ही हैं, सिक्स पॉपुलर, फिफ्थ मोस्ट पॉपुलर कंट्री औरतों में. जेंडर इनइक्वालिटी के अंदर वी आर 145 आउट ऑफ 158, बस यही हमारे नंबर्स हैं. तो लिहाजा दिस इज़ समथिंग विच वी शुड बी लुकिंग एट. और यू हैव मेंशन द गवर्नमेंट शुड कोऑपरेट. द गवर्नमेंट इस फील्ड के अंदर, द गवर्नमेंट नीड्स टू ले डाउन द लॉज, एथिक्स, डेटा प्राइवेसी. मिसाल के तौर पर चंद चीज़ें ले डाउन करनी है, बट इट इज़ द प्राइवेट सेक्टर जो अगर गवर्नमेंट का इंतज़ार करेगा इसके अंदर. तो गवर्नमेंट इज़ रिलेटिवली स्लो थ्रू आउट द वर्ल्ड बट मोर सो इन पाकिस्तान. एंड अगेन लेट मी सजेस्ट बुक्स टू यू बिकॉज माई सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन कम्स फ्राम बुक्स एंड अवेल वट एवर इज़ अवेलेबल. उसकी अजीम अजहर साहब की किताब है एक्सपोनेंशियल, है ना, एंड ही इज़ टॉकिंग अबाउट द वर्ल्ड डिसीशन मेकर्स आर स्लो, द प्रोग्रेस इन IT इज़ मच फास्टर दैन वॉट द स्लो अंडरस्टैंडिंग टेक्स प्लेस. तो ऑफकोर्स डिपेंड ऑन द गवर्नमेंट टू ले डाउन द प्लेटफॉर्म सो यू कैन डू योर वर्क, बट इट इज़ द प्राइवेट सेक्टर विच विल ड्रैग द गवर्नमेंट एंड द कंट्री फॉरवर्ड एज फार एज दिस एरिया इज़ कंसर्न. और इसका पोटेंशल इतना ज़्यादा है कि अगर पाकिस्तान ने अपनी तरक्की के अंदर ब्रेक थ्रू करनी है तो वो IT सेक्टर एंड डिजिटल सेक्टर से ही उसको रास्ता मिलेगा, established brick and mortar area से नहीं. तो let me congratulate you for organizing this. Let me और इन्हीं चीज़ों से, इन्हीं conference से एक inspiration की कैफियत आती है. ये जो apps develop करते हैं बच्चे और जिस तरह से भी, तो मैं ये समझता हूँ कि the future is brilliant. और इस sector के एतबार से what I hope के prevention के अंदर बहुत बड़ा रोल IT का और चैटबॉट्स का और टेली हेल्थ का और टेली मेडिसिन का हो. यानी जब बंदा डायग्नोज हो गया तब तो बड़ा आसान आपने कर दिया ना. डायग्नोज हो गया, आपने डॉक्टर को बंदे के साथ लिंक कर दिया और दवाइयों को बंदों के साथ लिंक कर दिया. दैट्स द इजी पार्ट. इज द पार्ट के मासेस को एक्सेस मिले, दैट्स द डिफिकल्ट पार्ट. एंड प्लीज़ फोकस ऑन दैट. आई हैव यानी लुक एट द चाइनीज़ टेली हेल्थ, एक बड़ा मशहूर कोई कंपनी है जिसने बहुत इस पर काम किया. लुक एट दोज काइंड ऑफ प्लेटफॉर्म्स एंड गो आउट. ऑफकोर्स टेली हेल्थ जितना आप बढ़ाएंगे तो इसमें पीनट्स के भी चार्जेस जो है ना, इवन द रूटीन कॉल चार्जेस से आपका काम निकल जाएगा as far as profits are concerned, because as the blanket becomes bigger, so smaller profits can make something very hugely viable which may not be possible in any other way. So ladies and gentlemen, thank you very much. I hope you keep on progressing in this direction. Assalamu alaikum.